ना हो तू राज तेरे पास पास मैं रहूंगा जिंदगी भर। ना हो तू राज तेरे पास पास मैं रहूंगा जिंदगी भर। सारे संसार का Bumbum bala, então joga essa ponta de toma, toma, bumbum bala, vai, vai, toma, toma, bumbum bala. Alright, so hey guys, good everybody, please are waiting for this brand new video के जोड़ लाइव है। तो सो वाही शाम को तो गाइस अभी मैं रिंग लाइट लेने जा रहा हूँ सेटअप के लिए। अभी मैं घर पे पूरा जाके दिखाऊंगा। अभी पहले मैं जा रहा हूँ फिर मार्केट से जाके मैं रिंग लाइट लेके आऊँगा बाद में। सो वही घर पे जाके पूरा डे अभी सेटअप करना है, बहुत काम है जो। तो वही अभी मेरे चैनल में नहीं है तो जाके सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ। तो वही मिलते हैं। ऑलराइट, तो फाइनली अभी हम मार्केट पे आ चुके हैं डूड। हम अभी इंटरेस्ट हुए ही थे, इधर बारिश आ रही है। अभी आगे क्या होता है कुछ भी पता नहीं। सो वही चलो चलते हैं, एंड बचाते हैं। सो वही ओके, तो ऑलराइट फाइनली हम जा रहे हैं घर। तो वही चल के बात करते हैं। तो ऑलराइट गाइस, कैरियर है हमारा, ये देखो रिंग लाइट है। अभी हम जा रहे हैं घर जाके बात करेंगे। चलो अभी घर जाके बहुत काम है दूर, अभी हमें वो काम करना है, बाद में मिलेंगे। तो वही ऑलराइट, सो गाइस हम अभी घर पे हैं, मेरे रूम में आप देख सकते हो। सो वही अभी हमारे पास ये ब्लैक बैकग्राउंड है, ये रिंग लाइट है, अभी ओपन नहीं किया है। सो वही अभी हम ओपन करते हैं फटाफट। तो चलो चलते हैं। सो वही वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना कोई देरी किए हुए। ओपन करेंगे रिंग लाइट, ओपन करके बैकग्राउंड हमें इधर मारना है। इधर मार के जो भी करूँगा आपको दिखाते रहूँगा डूड। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर कर दो डूड। आपके लिए इतना करता हूँ, मेरे लिए लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कर दो डूड। सो वही ओके, सभी हम रिंग ओपन करेंगे, पूरा सेटअप कर देंगे फर्स्ट रिंग का। चलो चलते हैं। सो वही ये हमारा ब्लैक बैकग्राउंड आप देख सकते हैं। अभी ये कवर लिया था मैं रिसेंटली, अभी जाके लेके आया। बारिश का सीज़न चल रहा है ना, अभी मुझे ब्लॉग के लिए जाना पड़ता है इसलिए। अभी रिंग तो निकल गई, अभी कुछ है इसमें, ये है पूरा आपको दिखा दूँगा दूर।
ओके तो ऑल राइट गाइस, अभी हमें बैकग्राउंड करना है। चलो फटाफट बैकग्राउंड। इतना बड़ा है ना हमारा बैकग्राउंड, मैं क्या ही बताऊँ। तो वही अभी हमारा बैकग्राउंड पूरा रेडी हो चुका है। तो वही इतना बस है। तो हमें रिंग लाइट के लिए अभी इधर किधर किल ठोक देंगे तो बराबर आ जाएगा। सो वही चलो चलते हैं। सो वही हमारी रिंग लाइट है, ये हमारा बैकग्राउंड है। तो सो अभी रेडी हो चुका है, मतलब ये घंटा लगा है डूड में अभी। तो अभी हमारा रील के लिए परफेक्ट इधर रेडी है। अभी मुझे इंस्टाग्राम पे आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं कर रहे हैं, क्या कर रहे हो डूड? चलो देखिए जल्दी फॉलो करो, अगर पेज दिखा रही होगी तो जल्दी से जल्दी फॉलो करो, लाइक कमेंट शेयर कर दो, सब्सक्राइब करो डूड। मिलते हैं नेक्स्ट